नमस्कार। हमेशा की तरह आज भी एक स्वास्थ्य सर्वोपरि चैनल पर एक अच्छा सा वीडियो आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूँ। जिनको रात में सोते समय खर्राटे लेने की आदत रहती है, उस खर्राटे के कारण उनको भी तकलीफ़ होती है, मगर वो तकलीफ़ उनको समझ में नहीं आती नींद के कारण। मगर उनके साथ में जो रहते हैं, सोते हैं, उनको विशेष रूप से बहुत तकलीफ़ होती है। तो उनके लिए उनकी तकलीफ़ दूर करने के लिए एक बहुत ही आसान सा उपाय है। अगर ये उपाय आप करते हैं तो जो नींद में खर्राटे लेता है उसको भी आराम मिल जाता है और घर वाले परिवार वाले को भी आराम से चैन से नींद आ सकती है। उसके लिए आपको सिर्फ एक ये डिस्को टेप चाहिए, जो मेडिकेटेड टेप होता है वह टेप चाहिए। और यह टेप आपको बस ऐसे नाक पर लगाना है, थोड़ा सा ज़्यादा ऐसा करके यहाँ पे नाक पे लगाना है और रात में सो जाना है। बस इतना करने से ही आपको आराम से नींद आ जाएगी। कोई भी खर्राटा नहीं लेगा, ना उनको तकलीफ़ ना उनके घर वालों को तकलीफ़ होगी। ये आसान सा उपाय आप करिए और दूसरों को भी ये बताइए। ये वीडियो दूसरों को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपने आज तक के सब वीडियो देखे हैं उसके लिए आपका मनपूर्वक धन्यवाद।